बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके साथ दो किस्म के कहवे की रेसिपी शेयर करेंगे। एक नज़ला ज़ुकाम और बुखार के लिए और दूसरा हाजमे के लिए। ये जो सा कहवा हम पहले बना रहे हैं, बादियान का फूल और मोटी इलायची दालचीनी है जिसके अंदर, और सब्ज़ इलायची है, अदरक, ये जो सा है तो नज़ले ज़ुकाम के लिए। और दूसरा जो पुदीने वाला कहवा है और अदरक और हरी इलायची है, और इसके अंदर हम जाएंगे सौंफ, लेमन ग्रास, ये हमारा जो सा हाजमे के लिए। 10 से 12 पत्ते हम पुदीने के धो लेंगे, इन्हें साफ़ सुथरा करके रख लेंगे। पत्ते सिर्फ डालने, डंडियाँ नहीं डालनी, डंडियाँ डालेंगे तो आप फिर ये कड़वा हो जाएगा, इसलिए सिर्फ इसके पत्ते आपने ऐड करने। फ्लेम ऑन करके हमने देचकी रख ली है एक पतीली, उसके अंदर हम 1 कप भर के पानी का डाल देंगे, जो कि पक के आधा रह जाएगा। तो फिर ये हमारा कहवा अच्छा सा बेहतरीन रेमेडी तैयार होगी। ये 2 पीसेस हमने अदरक के डाल दिए 1 कप पानी में, बस आपने इतने ही डालने जितने मैंने डाले हैं। और 2 अदद इलायचियों की मखौल के वो भी डाल दी हैं, ऐड कर दी हैं सब्ज़ इलायचियाँ। और इसी के साथ हम डाल देंगे, इसके साथ हम डालेंगे जी सौंफ। ये देखें 1 चम्मच छोटी सौंफ भी चलेगी। और इसी के साथ 3 चुटकियाँ डाल दें, थोड़े से लेमन ग्रास चलेंगे। और इसी के साथ हम पुदीना डालेंगे, ये हाजमे के लिए। आज जैसा कि आपको पता है रमज़ान है, तो लोग पकोड़े, समोसे, दही बड़े ये खाते हैं, तो फिर अक्सर बदहज़मी हो जाती है, मैदा ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए ये हाजमे के लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी है। और ये कहवा है, आप इस तरह से किसी को घर में हो जाए तो आप उसे बना के पिलाएं, इंशाल्लाह से अल्लाह के फजल से बहुत ही जल्द आराम आ जाएगा। ये देखें अच्छा सा पक चुका है पानी, 1 कप था तो आधा कप रह गया है। फ्लेम से हम इसे उतार लेंगे पतीली को। ये देखिए पहले तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे ना पुदीने के पत्ते, और पुदीने के पत्तों को हमने ज़्यादा नहीं पकाना, इलायची को, सौंफ को हमने अच्छा सा पकाया कलर आने तक। पुदीने के पत्ते हमने थोड़ा सा 3 से 4 बॉयल देने हैं, और फिर इसको उतार लेना है और 1 कप में हमने ऐड कर देना है। ये देखें हम दूसरा कहवा बनाएंगे जौन सा है नज़ला ज़ुकाम और बुखार के लिए। ठंडे मशरूबात, वही बात आ जाती है कि रमज़ान है तो कोल्ड ड्रिंक, ठंडी मशरूबात पीने से नज़ला ज़ुकाम और बुखार भी हो जाता है। तो इसके अंदर हम डाल देंगे 1 मोटी गरम मसाले वाली इलायची, और 2 स्टिकें या 1 स्टिक डाल दें। अगर 1 कप आप बना रहे हैं तो दालचीनी का सिलमन स्टिक, और 2 पीस अदरक के, और थोड़ी सी सब्ज़ पत्ती, 2 इलायचियाँ, और 1 डाल दें आप बादियान का फूल। आपको पता है सिलमन स्टिक और ये मोटी इलायची एंटीबायोटिक है, ये बहुत जल्दी नज़ला ज़ुकाम और बुखार को आराम देती है। और ये आप बना के बच्चों को दें, बड़ों को दें। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें अदरक कम डालें, 1 चम्मच चीनी के भी ऐड कर लें। अगर आपको चीनी नहीं पसंद तो स्किप कर दें। ये देखिए अच्छा से इसे बॉयल आने दें। ये भी 1 कप पानी हमने डाला है, तो इसे हम अच्छा सा पका के आधा कप रह जाएगा तो फिर हम इसको उतार लेंगे। ये देखें, और हल्का गर्म दीजिए, ठंडा ना दीजिए, बच्चों को या बड़ों को जिसको भी आपने देना है। और फिर उनको रेस्ट कराएं कंबल वगैरह में, पसीना आएगा तो इंशाल्लाह से बिल्कुल फ्रेश हो जाएंगी। ये देखिए इस तरह से हमने इसे थोड़ा सा फेंट लेना है, और फिर हम इसको उतार लेना। फ्लेम को हमने बंद कर लिया है। 1 कप में हम जो हाजमे के लिए हजमदार कहवा बनाया है वो डाल लेंगे। ये देखें इसके साथ हमने थोड़ी सी अदरक भी लगा दी है डेकोरेशन के तौर पे, खूबसूरती के तौर पे। ये जो सा हमारा ज़्यादा गोल्डन ब्राउन का है, इसके ऊपर हमने मोटी इलायची लगाई है, तो ये जो सा है तो नज़ले ज़ुकाम के लिए।